ये फिलिप्स का FWV537 मॉडल नंबर है इसका। ये नो साउंड प्रॉब्लम था, इसमें प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया मैंने। इसका प्रॉब्लम था, देखो अभी क्लियर हो गया प्रॉब्लम। ये आईसी ख़राब थी इसकी, 4556A 4556 आईसी नंबर है। क्लियर हो गया। ओके, चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।